खामोश परी। कुछ कहानियाँ शुरू होने से पहले ही समाप्त हो जाती हैं, और कुछ कहानियाँ इसलिए शुरू होती हैं ताकि कोई अमर न रह जाए। उस रात आकाश फटा हुआ था। बादल ऐसे गरज रहे थे मानो स्वयं ईश्वर भी किसी निर्णय से डर रहे हों। हवा चीख रही थी, बिजली धरती को चीरती हुई गिर रही थी। एक लड़का, उसका नाम अद्विक, जो जिंदा था पर जी नहीं रहा था। अद्विक कम बोलता था पर उसकी चुप्पी बहुत कुछ कह रही थी। एक दूसरी दुनिया, ये परियों की दुनिया थी जहां जादू था पर एहसास नहीं। और इसी दुनिया में एक ऐसी परी थी जिसका अपराध था महसूस करना। मोरवी, इंसानों को महसूस करना हमारे नियमों के अगर महसूस न करूं तो मैं परी कैसे रहूं? तुम खतरा हो। और उसी क्षण उसे दंड सुना दिया गया। उसे काललोक से निकाल दिया गया। आकाश खुला और मोरवी इंसानों की दुनिया में गिरा दी गई। और उसी रात काललोक ने अपनी सबसे बड़ी गलती की। अद्विक दौड़कर आता है, मोरवी बेहोश पड़ी है। मोरवी की आंखें खुलती हैं, दोनों की नजरें मिलती हैं। तुम रो क्यों नहीं रहे? तुम कौन हो? तुम्हारी आंखें रो रही हैं। आंखें झूठ नहीं बोलती, पर दर्द छिपाने की आदत हो जाती है। उस पल मोरवी को समझ आ गया, ये लड़का टूटा हुआ है और टूटे हुए लोग सबसे ज्यादा महसूस होते हैं। मोरवी ने कहा, मैं तुम्हारा दर्द ले सकती हूँ। मुझे मत छुओ। पर जैसे ही मोरवी का हाथ उसे लगा, दृश्य बदल गया। बस! उस दिन मैं जिंदा था पर बचा नहीं पाया। मोरवी की आंखों से आंसू बहने लगे। तुम्हारी मोहब्बत तुमसे पहले मर गई। तुम हो कौन? मैं परी हूँ और मेरा अपराध है कि मैं लोगों का दुख दर्द महसूस कर लेती हूँ। आकाश गूंज उठा, चेतावनी मिली। मोरवी, अगर तुम इस इंसान को चुनेगी तो अमरता खो दोगी। मोरवी अद्विक को देखा और शांत स्वर में बोली, मैं पहले ही मर चुकी हूँ। दिन बीते, रातें बीती। मोरवी और अद्विक चुपचाप साथ चलते, बारिश में भीगते, दर्द बांटते। आज अद्विक पहली बार मुस्कुराया। जब तुम साथ होती हो तो अंधेरा कम लगता है। पर मैं ज्यादा देर नहीं रह सकती। तभी काललोक का द्वार खुल गया। चुनो मोरवी, जादू या इंसान। यदि मेरी वजह से तुम समाप्त हो जाओगी तो मुझे मत चुनना। तुम मेरी पहली मोहब्बत हो और आखिरी भी। मोरवी की देह धीरे धीरे रोशनी में बदलने लगी। अद्विक चीख उठा, मोरवी! मोरवी, तुम चली गई और मैं यहाँ अकेला रह गया। बारिश की बूंदें उसके चेहरे पर गिरती हैं। वह जमीन पर बैठ जाता है। उसके हाथ में मोरवी की छोटी चमकती हुई याद की रोशनी। बारिश थम चुकी है पर सड़क पर पानी की परछाइयां चमक रही है। अद्विक अकेला खड़ा है, दिल में मोरवी की याद लिए। मोरवी, तुम चली गई और मैं यहाँ अकेला रह गया। बारिश की बूंदें उसके चेहरे पर गिरती रहती है। मोरवी और अद्विक की यादें उभर आती हैं। अद्विक सड़क पर गिर जाता है। अद्विक, शायद इस जन्म में नहीं पर अगले जन्म हम जरूर मिलेंगे। मे बी नेक्स्ट लाइफ।